तो आज हम सहित मल्लेश्वर सार अच्छा अंटा पेन हो जो बैक जो कवर थाए ब्लड से जोड़ा कमी जाइए अधिका पेन सर आप पेन केमती स्टार्ट है फ्रेंड तो मत 2018 अच्छी और से बक्सा उठे स्टार्ट हो हेवी जिन उठेला स्टार्ट हो ओके एबे आगु को नइले टिके पेन हो जो जिन उठेले पेन हो ठीक है सर एबे अपन पूरा एडजस्टमेंट हम करेबा सोई जाओ कड़ा मारी सोई जाओ इपड़ साइड हाँ मोड़ भूल जाओ कड़ा मारी तो पाखक आसी जाओ लंबा निश्वास नियंतु छाड़ो पूरा जाम ही गया थी से फंसे भूल जाओ लेग स्ट्रेट हाँ बॉडी रिलैक्स पूरा लंबा निश्वास नियंतु छाड़ो जाओ सब कर बाहर सीधा से पूरा लंबा निश्वास छाड़ो लंबा निश्वास नियंतु छाड़ो ढीला पूरा ढीला ढीला पेट मारी छुई छाती उठाए छाती तल मुंड करो लंबा निश्वास छाड़ो सर बस वाला फिर खेल अच्छा ढीला ढीला बॉडी रिलैक्स पुट टाइट इटा धरो बॉडी रिलैक्स कोने आगु करंतु कोने आगु करो मो परे आगु पड़ंतु कोने आगु सर मूवमेंट कर देखो ये चलते एपट सेपट दी राउंड चलते तो आगुरी जमी आसला बेल से आगुरी जो आप पेन थी भितर कौन डिफरेन्स लगे बहुत रिलैक्स लगे पूरा आगुरी पूरा जाम होगा आपको जी सेसन आम रिकमेंड करतीटा करदे पेन पूरा कम हो जो जो एक्सरसाइज शिखाई से घर करार अच्छे मेन्टेन हो पेन आम जी देखुन कौन कर रिकमेंड करेंगे ना रिकमेंड करेंगे जहाँ भी जहाँ रोज आसतु से जो कहते ट्रिटमेंट आपको काम लगे थैंक यू